आज मैं आपको बताऊंगा कि अपनी खांसी को आप कैसे 5 मिनट के अंदर ठीक कर सकते हैं। अपने हाथ को धीरे धीरे ऊपर ले जाइए और ऐसे मिलाइए। अच्छा, इस हाथ से इस हाथ को दबाइए, जितनी भी आप में ताकत हो फुल ताकत से दबाइए और गिनती कीजिए 1 से लेके 5 तक। 1 2 3 4 5। उसके बाद ऐसे नीचे ले आइए। तो ये एक बार हुआ। फिर ऐसे 5 बार आपको करना है। ऐसे आपको हाथ ऊपर लेके आना है और 5 सेकंड तक, अब 5 तक गिनती करनी है मन ही मन और फिर दबाना है। उसके बाद फिर नीचे लेके आना है। ये मैंने 2 बार किया, फिर से दिखाता हूँ। ऐसे ऊपर लेके आना है हाथ और 1 2 3 4 5 ऐसे आप दबाएंगे, फिर ऐसे नीचे लाएंगे। ऐसे आप 5 बार करेंगे तो आपकी खांसी अपने आप ठीक हो जाएगी। इसके वैज्ञानिक कारण यह है, जब आप ऐसे दबाते हैं अपने हाथों को तो छाती में भी उतना ही प्रेशर पड़ता है। तो छाती में जो आपकी मसल्स हैं, यहाँ जो आपकी मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट होती है, तो उससे यहाँ पे जो मसल है वो स्ट्रांग हो जाती है। तो उससे आप वो कीटाणुओं को मारने में सक्षम हो जाती हैं और आपके यहाँ जो भी खांसी का कारण है उसको वो ठीक कर देती है। तो ये 5 मिनट में आपकी खांसी ठीक हो जाती है। केवल आपको ऐसे हाथ ऊपर लेके दोनों हाथों को पूरी ताकत से दबाना है। ऐसे 5 बार करना है। जैसे ही आप 5 बार करेंगे उसके बाद आप देखेंगे कि आपकी खांसी ठीक हो गई है। उसके बाद आपको फिर कभी अगर खांसी आती है 3-4 दिन बाद या 1 हफ्ते बाद, तो बस यही प्रक्रिया आपको दोहरानी है। बस ऐसे कर कर 5 सेकंड तक, 5 तक गिनती करनी है और दबाना है हाथ, फिर छोड़ देना है। ऐसे 4-5 बार करने से ज़्यादा आपको नहीं करना। 4-5 बार करने से ही खांसी ठीक हो जाएगी। मात्र 5 मिनट में आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। धन्यवाद।